क्या करूँ, कुछ तो समझ में नहीं आ रहा है। ये खाना बना लो, उसके बाद देखेंगे हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। चलिए इसमें हम चावल डाल देते हैं। ये आ गया मेरा चावल। भाई मैं तेला के अंदर रखता हूँ क्योंकि डब्बा में रखने से जगह जोड़ लेता है और ये सब बहुत नाटक करना पड़ता है। फिर एक डब्बा में कहाँ से लाऊँ, वो सब इसीलिए मैं छोड़ो, मैं खुद ऐसे ही बना लेंगे, बस हो गया। ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा डालेंगे तो फिर बचेगा तो कौन खाएगा, जो बचेगा वो बेकार हो जाता है। इसीलिए छोड़ो, कम ही बनाता हूँ। और आप मैं इसमें पानी डाल के इसे वॉश कर लूँ। इसे वॉश करके तो हम नहीं खा सकते ना, इसे वॉश करना है आराम से। बदतमीज कहीं के कौन तुझे बता रहा है, आराम से कर। दीवाना हो जाता है, कुछ भी पागल दीवाना हो जाता है। चलिए वॉश हो गए, अब मैं इसका पानी बाहर फेंक देता हूँ, बाहर फेंक देता हूँ। अब मैं इसमें पानी डालेंगे, जितना देना है उतना ही दे देंगे एक ही बार में, आराम से। ये कौन भगा रहा है, तो क्यों चक्कर मार रहा है। बस हो गया है मेरा काम, बस अब मैं इसका लगा देता हूँ ढक्कन। आ जा ढक्कन। अब मैं इसको गैस के ऊपर बैठाता हूँ। ये क्या कर दी, गैस नहीं जलाया, क्यों मैं इसे बैठा दिया। अभी मेरा गैस लाइट किधर है, ये लाइटर, चलिए मैं इसको साइड करके जला देता हूँ आराम से। बस हाँ, बस इसमें रहने दो, ओके। और आप मैं बीन्स बना देता हूँ, ये देखिए मेरा बीन्स आ गया है, बीन्स बनाएंगे। मेरे को बहुत पसंद आता है, तो नहीं हो जाएगा नहीं काफ़ी। अब मैं इसको यहाँ रखेंगे और यहाँ इसे सबको डालेंगे। इसकी ये साइड में डाल देता हूँ। आप सबको मैं क्लीन कर देता हूँ जल्दी से, मेरे पास टाइम नहीं है। देखो कैसे गाड़ी जाता है, इतने ज़्यादा गाड़ी जाता है, यहाँ बैठ के खाना बनाना भी मुश्किल हो गया है। क्या करेंगे, ये गाड़ी की आवाज़ में मेरा दिमाग ख़राब हो गया है, तो समझ में नहीं आ रहा है। अब मेरा हो गया है कंप्लीट, ये काट लिया, बस हो गया। अब मैं इसमें पानी डालेंगे, ये देखिए आराम से, ये भी फिर भागेगा। हो गया, वाटर और नहीं देना है। अब मैं इसमें थोड़ा नमक डालेंगे, नमक डालेंगे तो ये जल्दी बॉयल हो जाएगा। पहले बॉयल करेंगे, उसके बाद में इसे फ्राई करेंगे। ओह मेरा राइस हो गया, आराम से। अरे यार ना दीवार यार रहने दो, स्पून डाले। देखो हाँ मैं थक गया हूँ राइस के पीछे भागते भागते। अब ये हो गया, इसमें मैं ढक्कन लगा रहा हूँ। वेर इसमें ढक्कन इधर है। इसके अंदर राइस है, थोड़ा हल्का बचा हुआ है राइस, रहने दो, कौन इतना ज़्यादा खाएगा। इसको यहाँ ढक लेते हैं, देखता हूँ राइस क्या हुआ है। हो गया, या और टाइम लगेगा, तो टाइम लगेगा, पानी पूरा सूख। और मेरा राइस का क्या हाल है और देखता हूँ, अभी हो जाएगा, टाइम लगेगा। बस अब मैं कुछ समय के लिए रख देता हूँ, आराम से रहने दो, कुछ समय के लिए आराम से रहने, बस ओके। देखो एयरपोर्ट में कितना गाड़ी होते हैं, ये तो कम है, पीछे और ज़्यादा है। वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए टाइम नहीं मिला, वरना मैं आपको दिखा था कितना सारा गाड़ी यहाँ है, कुछ समझ में नहीं, इतना सारा गाड़ी, और बाप रे बाप। मैं आपको दिखा था मेरा यहाँ क्या चाहिए। धनिया रखा है मैंने, ये दूध का डब्बा है, ये मेरा मसाला है, ऑयल है, तेजपत्ता है, चाय पत्ता है, मसाला है, तो बहुत कुछ है। नीचे और एक क्रेट्स है, वो नीचे देखो, इसमें भी सब्जी वगैरह रखा हुआ है। ये देखो, ये साइड भी ऐसी ही है, अंदर का साइड है, क्या एरिया है। अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं ज़मीन लेके इधर ही घर बना लेते। अभी तो हो जाना चाहिए, पहले देख लेते हैं। ओ हो गया है, हो गया है। एक मिनट थोड़ा ट्राई कर लेते हैं, अब देख लेते हैं कितना हुआ है। अब तो हो जाना चाहिए, हो गया है। अब मैं इसको पानी फेंकना पड़ेगा, पानी नहीं फेंकेंगे तो। अब मैं इसको पकड़ के पानी फेंकता हूँ, पहले गैस बंद कर लेता हूँ, बस। चलो पानी बाहर फेंक देते हैं। अब मैं फिर से गैस जलाऊंगा और इसको फ्राई करूँगा। फिर बैठा दिया फ्राई करने में, देखा मेरा सब कुछ मेरे पास। लेंगे उसको पैन में डालेंगे और उसे फ्राई करेंगे। वाह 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 वाह, इसे कहाँ रखेंगे, यहाँ चलिए 2-3 डाल देते हैं। इधर हो जाओ। ओहो गरम ही गरम है, ओहो बहुत गरम है। पहले सूखा सूखा इसको फ्राई करेंगे, क्योंकि नहीं तो ऑयल में पानी वाला डालने से ये बहुत छिटका मारता है, पूरा कपड़े में गिर जाता है। इससे वो पूरा पानी छिटका मार के, ऑयल छिटका मार के पूरा गलीज कर देता है, पूरा गंदा कर देता है मेरा कपड़ा वगैरह सभी। और जितना ऑयल डालेंगे सभी गिर जाता है, रुकता नहीं वो पानी। देखो अब हम क्या करेंगे, इसमें ऑयल डालेंगे, अभी टेंशन नहीं। अभी हम इसे ऑयल डालेंगे, हो जाएगा, थोड़ा और डाल देते हैं, बस। गिर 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 छिटका मारते हैं, ये हरामी ऐसा ही करता है। देखो ये भी छिटका है, वाह हा, ओ हो, बहुत मज़ा आ रहा है भाई, बहुत मज़ा आ रहा है फ्राई करने। देखो इतना बढ़िया से फ्राई हुआ है। अब मैं गैस कम बंद कर देता हूँ, क्योंकि अभी जल जाएगा। गैस बंद कर दिया, कि ऐसे रहने दो। मैं अभी धनिया रेडी कर लेता हूँ, धनिया रेडी कर लेता हूँ। वॉश कर दिया, चाकू किधर है, ये नीचे गिर चाकू। दोनों हाथ बैठे थे, दोनों साफ है, चाकू भी क्लीन करना ज़रूरी। आराम से क्या करेंगे भाई, मेहनत तो करना ही पड़ेगा ना, बिना मेहनत के तो कुछ नहीं होता। बिना मेहनत के
मेहनत करो सब होता है। अब मैं सब्जी में डाल देंगे, सब्जी में दे दूँ। धनिया पत्ता सब्जी में डालने से बहुत टेस्ट होता है और मैं तो धनिया पत्ता को बहुत ही ज़्यादा पसंद करता हूँ। और मैं अब इसे थोड़ा इसके साथ मिक्स कर लेता हूँ। अब देखिए कैसा लग रहा है। हाँ देखिए ये ऐसे ही रहने दो बस। अभी हम इसे खाएंगे नहीं, ये हम शाम को खाएंगे, रात को खाएंगे। अभी हमारे चटनी बनाया हुआ है, चटनी से खाएंगे बस। अब हम इसे ढक्कन लगा के रख देंगे। भाई बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं लेकिन ना ही सब्सक्राइब करता है और ना ही लाइक करता है। भाई गरीब को मदद करो, मैं गरीब भाई हूँ, भाई को तो मदद कर सकते हो ना।